एक मतलब ये है कि लखनऊ छूटा था पहले, अब भोपाल भी छोड़ें। लखनऊ छूटा था पहले, अब भोपाल भी छोड़ें। दो शहर थे ही अपने, दोनों तबाह निकले। दो शहर थे ही अपने, दोनों तबाह निकले। एक चार लाइनें और है कि मैं उसे यूं ही मजाक में बोल दिया करता हूँ और वो संजीदा समझती है। मैं उसे यूं ही मजाक में बोल दिया करता हूँ और वो संजीदा समझती है। मैं उसे इश्क की किताबें पढ़ाना चाहता हूँ। मैं उसे इश्क की किताबें पढ़ाना चाहता हूँ और वो गीता समझती है। इसके बाद मेरी एक कविता है, सलीम भाई। नाजो अदा अंदाज नहीं है, नाजो अदा अंदाज नहीं है, तेरे जैसा चांद नहीं है। नाजो अदा अंदाज नहीं है, तेरे जैसा चांद नहीं है। कैसा जादू जाल बिछाया, अब ये मन आज़ाद नहीं है। गुमसुम गुमसुम एक परिंदा, गुमसुम गुमसुम एक परिंदा, पल तो है परवास नहीं है। भीतर सागर की हलचल है, भीतर सागर की हलचल है, पर बाहर आवाज़ नहीं है। इतना याद किया है तुझको कि तेरे सिवा कुछ याद नहीं है। इतना याद किया है तुझको कि तेरे सिवा कुछ याद नहीं है। आके कभी चुपके से कह दे, आके कभी चुपके से कह दे कि तू मुझसे नाराज नहीं है। सब कुछ तो पहले जैसा है, बस तू ही एक साथ नहीं है। नाजो अदा अंदाज नहीं है। बहुत बहुत शुक्रिया आपका। एक कविता और है कि नजर अंदाज करता हूँ मुझे बुजदिल समझते हैं। नज़रअंदाज करता हूँ मुझे बुजदिल समझते हैं। मेरी मासूमियत को वो मेरा कातिल समझते हैं। नज़रअंदाज करता हूँ मुझे बुजदिल समझते हैं। मेरी मासूमियत को वो मेरा कातिल समझते हैं। किसी के रूठ जाने से बहुत कुछ छूट जाता है। किसी के रूठ जाने से बहुत कुछ छूट जाता है। नदी के इन किनारों को मगर साहिल समझते हैं। नदी के इन किनारों को मगर साहिल समझते हैं। और मुझे हक है मैं गाली दूँ उसे बर्बाद भी कर दूँ। मुझे हक है मैं गाली दूँ उसे बर्बाद भी कर दूँ। जो इस टूटे हुए पत्थर को अब तक दिल समझते हैं। जो इस टूटे हुए पत्थर को अब तक दिल समझते हैं। और ये अगली लाइन उन लोगों के लिए, एक्चुअली हम सभी लोग जॉब करते हैं, कहीं ना कहीं काम करते रहते हैं और प्रमोशन पीछे से वो लेके चला जाता है जो चुगल साज होता है। तो उस पर है कि ये कोई बात है तुम भी अमित क्या बात करते हो, ये कोई बात है तुम भी अमित क्या बात करते हो। यहाँ आदम चुगल साजों को ही काबिल समझते हैं। यहाँ आदम चुगल साजों को ही काबिल समझते हैं। इसके बाद एक कविता और है कि अपना सुकून भी और है तेरी वफा भी और। अपना सुकून भी और है तेरी वफा भी और। तुझको मनाना इल्म है तू है खफा भी और। अपना सुकून भी और है तेरी वफा भी और। तुझको मनाना इल्म है तू है खफा भी और। रास्तों का खौफ है क्या है वफा का जिक्र। रास्तों का खौफ है क्या है वफा का जिक्र। मंजिलों की बात है तो मिल सकाना और। मंजिलों की बात है तो मिल सकाना और। कितनों की अक्ल खाक है मुझको पता नहीं। कितनों की अक्ल खाक है मुझको पता नहीं। कितने अदीब हो गए ये मसला भी और। कितने अदीब हो गए ये मसला भी और। और तुमको अमित खराब किया है शराब ने। तुमको अमित खराब किया है शराब ने। उस पर उसी के इश्क का है फलसफा भी और। उस पर उसी के इश्क का है फलसफा भी और। इसके बाद मेरी एक पहली कविता है कि सोच रहा हूँ बैठे बैठे एक कविता लिख दूँ फिर से। सोच रहा हूँ बैठे बैठे एक कविता लिख दूँ फिर से। नया ज़माना लिख दूँ फिर से, नया ठिकाना लिख दूँ फिर से। लिख दूँ फिर से बारिश का पानी, फिर से लिख दूँ ओस पुरानी। लिख दूँ भूखे रोते बच्चों को, या लिख दूँ बहते घर कच्चों को। या फिर लिख दूँ मखमल के कालीनों पर सोते कुछ झूठे सच्चों को। लिख दूँ एक शिक्षक के दिल में, एक्चुअली मेरे जो पिताजी हैं वो टीचर हैं तो एक लाइन डालनी पड़ती है परिवार के लिए भी। तो लिख दूँ एक शिक्षक के दिल में कुछ शिक्षित अरमानों को। या लिख दूँ कॉलेज से लेट आ रहे प्रेमी के प्रीत बहानों को। लिख दो दिल्ली में नई सड़क है, गांव के पत्थर बहुत कड़क हैं। या फिर लिखो नेताओं में देखो चारों ओर झड़प है। लिखने की कुछ आस जगी है, जाग उठी है इच्छा फिर से। फिर से लिख दो नया जमाना बोल रहा है साहस फिर से। सोच रहा हूँ बैठे बैठे एक कविता लिख दो फिर से। सोच रहा हूँ बैठे बैठे एक कविता लिख दो फिर से। और उसके बाद फिर एक और एक गजल है कि मैं उसके हुस्न के चर्चे कभी शामिल नहीं करता। मैं उसके हुस्न के चलचे कभी शामिल नहीं करता। सुनो मैं गज़ल में भी हरकतें जाहिल नहीं करता। मैं उसके हुस्न के चलचे कभी शामिल नहीं करता। बहुत बहुत शुक्रिया आपका। बहुत अच्छा सुन रहे हैं आप लोग।
और मैं उसके हुस्न के चर्चे कभी शामिल नहीं करता। सुनो मैं कस्म में भी हरकतें जाहिल नहीं करता। और तुम्हें मुझसे शिकायत थी, सुनो बर्बाद हुआ मैं। तुम्हें मुझसे शिकायत थी, सुनो बर्बाद हुआ मैं। तुम्हें मुझसे शिकायत थी, सुनो बर्बाद हुआ मैं। जफाएं छोड़कर मैं अब वफा हासिल नहीं करता। जफाएं छोड़कर मैं अब वफा हासिल नहीं करता। तुम्हें किसने बुलाया है, कहाँ से आए हो तुम लोग? तुम्हें किसने बुलाया है, कहाँ से आए हो तुम लोग? समंदर की यहाँ बातें कभी साहिल नहीं करता। समंदर की यहाँ बातें कभी साहिल नहीं करता। और समंदर की यहाँ, और वही तो जहर होता है, अगली मतला है इस गजल का, कि वही तो जहर होता है जिसे हम इश्क कहते हैं। वही तो जहर होता है जिसे हम इश्क कहते हैं। यहाँ के रोगियों को डॉक्टर दाखिल नहीं करता।